रिवर्स गियर में वियर्ड सा साउंड क्यों आता है? फॉरवर्ड गियर यूजुअली हेलिकल होते हैं जो स्मूथ और साइलेंट होते हैं, लेकिन रिवर्स गियर में स्ट्रेट कट गियर यूज़ होता है, इसलिए उसके टीथ सीधे होते हैं और टूथ कॉन्टैक्ट लाइन में एकदम फुल विड्थ पे होता है, जिससे वाइब्रेशन ज़्यादा होती है, इसलिए वाइनिंग साउंड आता है। और रिवर्स डायरेक्शन के लिए एक एक्स्ट्रा आइडलर गियर भी लगता है, मतलब एक्स्ट्रा गियर मीन्स एक्स्ट्रा नॉइस, इसलिए रिवर्स थोड़ा नॉइसी होता है।